अस्सलाम वालेकुम जी दोस्तों, कैसे हैं सब? ठीक ठाक हैं, खैर खैरियत से हैं दोस्तों। मैं कैसर भट्टी एक पोल्ट्री की नई वीडियो लेकर हाजिर हुआ हूँ। मुझे काफ़ी सारे दोस्त भाई फ़ोन करते हैं कि इकोलाई आ गई है, क्या करें, ख़त्म ही नहीं हो रही। इकोलाई क्यों आती है? जो आजकल तकरीबन 6 महीने या साल पहले तक इकोलाई आने की वजह ये थी कि हर बंदे के पास आईबी आई हुई थी। तो जब आईबी ख़त्म होती है इकोलाई आ जाती है, क्या हल करें जी? तो आप जब देखें आपकी मोर्टेलिटी अप हो रही है, नंबर 1 तो आईबी के बहुत सारे इलाज आ गए, आईबी आती ही नहीं। अगर आ जाए ना तो आईबी खत्म हो जाती है। तो आप जब देखें ना कि आपकी मोर्टेलिटी नीचे आ रही है, तो आप उसी वक्त कोलेस्टीन, कोई और चीज़ ना दें। कोलेस्टीन 1-4 में लोग देते हैं, 1-3 में दें, तब तक दें आप जब तक वो ख़त्म नहीं हो जाती आईबी। आप आईबी के ट्रीटमेंट करते हैं, कोई भी मेडिसिन देते हैं, उसके बाद जब आपकी बीमारी खत्म होने वाली, आप कोलेस्टीन लाजमी दें, हर सूरत दें। ये तो होगी स्ट्रेस, जब भी आईबी से निकलता है चूजा, इकोलाई ये लाजमी आती है। ये तो होगी ये बात कि इकोलाई इसी वजह से आती है। दूसरी बात, इकोलाई खराब पानी की वजह से आती है। आपका पानी ठीक नहीं, आप लाइनें अच्छी तरह वाश करें, बार बार वाश करें, क्योंकि पानी खराब होने की वजह से इकोलाई आती है, वो ना आए। ठीक हो गया। और जब भी किसी भाई किसी दोस्त के पास आए इकोलाई, तो उसका इलाज कोई और चीज़, ब्लीच वगैरह ऐसा कोई चीज़ ना दे, सिर्फ और सिर्फ इकोलाई का इलाज कोलेस्टीन। सबसे बेस्ट इलाज यही है।